बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्तों के खैरियत के साथ। दोस्तों, ये देसी तितर और अदरकती तितर है। इनको जो है सुबह का टाइम है, धूप में रखा हुआ है। और इधर जो है काला तितर है इस पिंजरे में। इसकी जैसे कि आइज़ जो है आँख ख़राब हो गई थी, अब जो है कुछ हद तक बेहतर है, आप देख रहे हैं। और अभी जो है इसका इलाज जो है वो जारी है। मेडिसिन जो है इसको दे रहा हूँ, काफ़ी हद तक जो है बेहतर हो गया है इसकी आँख। और सुबह का टाइम है और इनको जो है धूप में रखा हुआ है। इसको जो है अलग रखा हुआ है थोड़ा सा इनसे। और ये देसी तीतर है, देसी तीतर के चिक्स। और इनको भी जो है धूप में रखा हुआ है। फीड जो है नीचे डाली हुई है, ये खा रहे हैं माशाल्लाह से।